एक दफा का जिक्र है कि जंगल में आग लग गई। एक छोटी सी चिड़िया हर रोज एक बूंद पानी लेकर उड़ा करती थी और कोशिश करती थी कि वो बड़ी जंगल की आग बुझा सके। बाकी जानवर हंसने लगे, तेरी एक बूंद से क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन चिड़िया मुस्कुराए और बोली, शायद ज्यादा नहीं, लेकिन कम से कम मैं कह सकती हूँ कि मैंने कोशिश की। एक बुढ़ा हाथी उसकी बात सुनकर रुक गया। उसने सोचा, अगर ये छोटी सी चिड़िया हिम्मत नहीं हार रही तो फिर मैं क्यों हार मानूं। थोड़ी देर में और जानवर भी शामिल हो गए। सब पानी ला रहे थे, हर कोई अपना हिस्सा डाल रहा था और मिलकर उन्होंने आग बुझा दी। कभी किसी छोटी सी कोशिश को छोटा मत समझो, क्योंकि ये छोटी सी कोशिश भी बड़ा फर्क ला सकती है।